सूरजमुखी उगाने के लिए मिट्टी तैयार करें। सूरजमुखी के बीज रोपें। को जल्दी बड़ा करने के लिए मिट्टी में खाद डालें। पक्षियों को दूर रखने के लिए बिजूका लगाएं। तैयार है, अब फसल काटने का समय है। तेल निकालने से पहले चलिए बीजों को तैयार करें। सूरजमुखी के तेल को बोतल में भरें। बहुत अच्छा, हमने सूरजमुखी के तेल का उत्पादन कर लिया है।